कभी क्लास या बिल्कुल शांति के मोमेंट में अचानक आपके पेट से ये आवाज आई है? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि शायद भूख लग रही है, लेकिन सच ये है कि ये सिर्फ भूख की आवाज नहीं होती। मगर असलियत यही है कि पेट के अंदर हवा और लिक्विड मूव करते रहते हैं। जब पेट ज्यादा खाली होता है तो ये मूवमेंट थोड़ी ज्यादा लाउड हो जाती है। इसी आवाज को स्टोमक ग्राउल कहते हैं। और हाँ, ये तब भी हो सकता है जब भूख ज्यादा फील ना हो। ह्यूमन बॉडी के ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करो।